शुरुआत के लिए महान होने की जरूरत नहीं, लेकिन महान बनने के लिए शुरुआत करने की जरूरत है। सुनो, मत करना भरोसा गैरों पर, क्योंकि चलना तुम्हें ही है अपने पैरों पर। जो व्यक्ति अपनी गलतियों के लिए खुद से लड़ता है, उसे कोई भी हरा नहीं सकता है। जो मंजिलों को पाने के लिए चाहत रखते हैं, वो समुद्र पर भी पत्थरों के पुल बना सकते हैं। मुकाम वो चाहिए जिस दिन भी हारूं, उस दिन जीतने वाले से ज्यादा मेरी हार की चर्चा हो। इस जगह पे हमेशा खामोश रहना जहाँ दो कौड़ी के लोग अपनी हैसियत के गुण गाते हो। लूट लेते हैं अपने ही, वरना गैरों को कहाँ पता कि इस दिल की दीवार कहाँ से कमजोर है। जीवन में गिरना भी अच्छा है, औकात का पता चलता है। बढ़ते हैं जब हाथ उठाने को, तो अपनों का पता चलता है। जिंदगी में जो कुछ भी हासिल करना हो, उसे वक्त पर हासिल करो, क्योंकि जिंदगी मौके कम और धोखे ज्यादा देते। लाखों ठोकरों के बाद भी संभलता रहूंगा, गिरकर फिर से उठूंगा और चलता रहूंगा। समय मत लगाओ तय करने में कि आपको करना क्या है, वरना समय तय करेगा कि आपका क्या करना है। एक ही दिन में पढ़ लोगे क्या मुझे, मैंने खुद को लिखने में कई साल लगाए हैं। जीने का बस यही अंदाज रखो, जो तुम्हें ना समझे उसे नजरअंदाज करो। जो लोग अंदर से मर जाते हैं, अक्सर वही लोग दूसरों को जीना सिखाते हैं। अगर आसमान वाले से आपका रिश्ता मजबूत है, तो जमीन वाले आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। बड़ा नौकर बनने से अच्छा है कि छोटे मालिक बन जाओ। दूसरों के पीछे चलने से बेहतर है कि अपना रास्ता खुद बना लो। जो सफर की शुरुआत करते हैं, वे मंजिल भी पा लेते हैं। बस एक बार चलने का हौसला रखना जरूरी है, क्योंकि अच्छे इंसानों का तो रास्ता भी इंतजार करते हैं। चलता रहूंगा पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊंगा। या तो मंजिल मिल जाएगी, या फिर मुसाफिर बन जाऊंगा। अगर आसमान वाले से आपका रिश्ता मजबूत है, तो जमीन वाले आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। पंख ही काफी नहीं आसमान के लिए, हौसला भी जरूरी है ऊंची उड़ान के लिए। बिना दूरी तय किए हुए कहीं दूर आप नहीं पहुंच सकते। सफलता तक पहुंचने के लिए असफलता के रोड से गुजरनी पड़ती है। लक का तो पता नहीं है, लेकिन अवसर जरूर मिलती है मेहनत करने वालों को। जिसने भी किया है कुछ बड़ा, वो कभी भी किसी से नहीं डरा। या तो आप अपनी जर्नी में लग जाओ, नहीं तो लोग आपको अपनी जर्नी में शामिल कर लेंगे। लिखने वाले अपनी तकदीर टूटी हुई कलम से भी लिख सकते हैं। जो रातों को कोशिशों में गवा देते हैं, वही सपनों की चिंगारी को और हवा देते हैं। अकेले ही तय करने होते हैं कुछ सफर। जिंदगी के हर सफर में हम सफर नहीं मिला करते। जिंदगी जख्म से भरी है, वक्त को मुहर्रम बना लो। हार तो है ही मौत के सामने, पहले जिंदगी में जीना सीख लो। जिंदगी संवारने को तो जिंदगी पड़ी है, वो लम्हा सवर ला जहां जिंदगी खड़ी है। मिली है अगर जिंदगी तो मिसाल बनकर दिखाओ, वरना इतिहास के पन्ने आजकल रिश्वत देकर भी छप जाते हैं। कहते हैं कि काला रंग अशुभ होता है, और स्कूल का वो ब्लैक बोर्ड लोगों के जिंदगी बदल देता है। थक कर बैठा हूँ, हार कर नहीं, सिर्फ बाजी हाथ से गई है जिंदगी नहीं। जो आपकी जिंदगी में किल बनकर बार बार चुभे, उसे एक बार हथौड़ा बनकर ठोक दो। कुछ लोग हमारे दिल को रोज दुखाते हैं, लेकिन फिर भी हम उससे बात करके खुश हो जाते हैं। शरारतें करो, साजिशें नहीं। हम शरीफ जरूर है, लेकिन बेवकूफ नहीं। जिसका भी साथ दो, खुले आम दो, विरोधी कहलाओगे गद्दार नहीं। तलाश तो है वादा निभाने वाले की, वरना वादा तोड़ने वाले तो हर जगह मिल जाते हैं। टूटे नहीं हम तोड़े गए हैं, रोए नहीं हमें रुलाए गए हैं। ये कलयुग है, यहाँ लोग अपनी परेशानी से कम दूसरों की खुशी से ज्यादा दुखी होते हैं। आजकल लोग हक तो जताना चाहते हैं, लेकिन रिश्ता निभाना नहीं चाहते। अपने जीने की वसूल बदल दीजिए। जिसे आपकी परवाह नहीं, उसके लिए रोना बंद कीजिए। लोगों से जितनी कम उम्मीद रखोगे, आप जिंदगी में उतना ही खुश रहोगे। लोग चुराने लगी है शायरिया मेरी,
गुजारिश है कभी मेरा दर्द भी चुरा कर देखो। जिंदगी में एक ऐसा हमसफर चुनिए जो आपकी बातों से पहले आपकी खामोशी को समझ सके। वह दौर भी आया जिंदगी में जब मुझे अपनी पसंद से ही नफरत हो गई। बदलते लोग और बदलते रिश्ते चाहे दिखाई ना दे, लेकिन महसूस जरूर होता है। एक हद तक टूट जाने के बाद इंसान अपने हक में आया खुशियां भी ठुकरा देता है। जिस दिन कोई आदत बन जाता है ना, उस दिन से वह इंसान तुम्हें कभी भी बर्बाद कर सकता है। दर्द बताकर बदनाम हो जाओ, इससे तो अच्छा है मुस्कुराकर खामोश हो जाओ। खामोशी कभी बेवजह नहीं होती, कुछ दर्द ही ऐसा होता है जो आवाज तक छीन लेता है। चुपचाप सोते रहो तो आप अच्छे हो, और अगर आप बोल पड़ो तो आपसे बुरा कोई भी नहीं। दुआ मांगी थी आशियाना की, चल पड़ी आंधियां जमाने की। मेरे गम को कोई ना समझ पाया, क्योंकि मेरी आदत ही थी मुस्कुराने की।